अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे, अल्लाह के फजल करम से होंगे। दोस्तों आज आप देख रहे हैं जैसे कि बहुत ही प्यारा मौसम है और यही मौसम होता है एंजॉय करने का। जानवर, परिंदे, इंसान सभी इस मौसम का इंतज़ार करते हैं और जब ये मौसम आता है ना, हाँ, तो फिर एंजॉय होता है, एंजॉय। उम्मीद है कि आप भी इस मौसम में एंजॉय कर रहे होंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि आप में से जो मेरे चैनल पर न्यू हैं वो प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और नीचे प्यारा सा कमेंट करें और हो सके तो मेरे इस वीडियो को ना शेयर भी करें। मौसम बहुत ही प्यारा है। ये मौसम ऐसा लगता है जिस तरह हम कोई ड्रामा या फिल्म देख रहे हैं टीवी में और वो आर्टिफिशियल बनाए होते हैं मौसम की तस्वीरें। ऐसे ही लग रहा है जिस तरह ये आर्टिफिशियल बना हो और ऊपर फिक्स किया हो, लेकिन निज़ाम कुदरत, अल्लाह का ही कुदरत है। ये बंदा जो मर्जी कर ले, ऐसे नहीं कर सकता। जो चीज़ कुदरती है ना वो कुदरती ही हो रहती है। हम क्या उसकी कापी बना लेते हैं लेकिन कुछ नहीं कर सकते। बहुत ही मज़ा आ रहा है मुझे तो, ठंडी ठंडी हवाएं लग रही हैं। आए हाय आए सुकून। अभी मैं जो है ना छत पे आया हूँ, तो मेरे आज जो परिंदे हैं ना वो अभी फुल एंजॉय कर रहे हैं, फुल मज़े में है, मज़े में। अभी दिखाऊंगा मैं उनकी आपको कंडीशन, देखना कि वो अभी क्या कर रहे हैं, किस काम में मसरूफ़ है। ये मस्जिद के स्पीकर से जो दिखाए हैं मुर्गे मैंने आपको दिखा दिए, लेकिन बात मैंने की है मौसम की, तो वो हो गए। ये अभी दोस्तों की तरफ जा रहा हूँ, तो मेरे ख्याल में साफ आना नहीं रिज़ल्ट। देखते हैं किसी और एंगल से, इंशाअल्लाह अल्लाह खैर करेगा। ये देखें, शुक्र है अल्लाह का, साफ साफ नज़र आवन लग गया। तुसीं कित्थे भेजे पे वीडियो ते केड़ी ज़बान की गल करते हो? सराकी, पंजाबी, उर्दू, इंग्लिश, पश्तो, उसके बाद अरबी, बाकी आपकी मर्ज़ी। आप जो लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं ना, अपनी लैंग्वेज के बारे में मुझे आपने कमेंट में लाजमी बताना है। और ये भी साथ में बता देना मेरे आपको ये जो पैरेट हैं ये कैसे लगते हैं। साफ नहीं आ रहे रिजल्ट, लेकिन तुसीं वेख लैने, दस देना कि तुहानूं किदां लगदे ने। बाकी तुहाडी मर्ज़ी, जो तुहाडा दिल करे वो ही करो। मैंने तो यही उम्मीद है कि तुहानूं जेह्ड़ा ना मेरे वाली वीडियो जिहड़ी है, सॉरी हाँ, ये वीडियो तुहानूं बड़ी पसंद आई होएगी चंगी टिका के, ते तुसीं मैनूं वायरल करोगे। बाकी ये तुहाडी मर्ज़ी, तुहाडा दिल करे ना करे, तुसीं आप बेहतर जानदे हो। और सुनाओ, तुसीं केड़े केड़े परिंदे रखे हो? आपने कौन कौन से परिंदे रखे हुए हैं ये भी मुझे बता दें, मुझे भी पता चल सके कि मेरे जो व्यूअर्स हैं वो क्या चीज़ पसंद करते हैं। ठीक है, उम्मीद आप मेरी बात समझ रहे होंगे। ये जो मैंने अभी सराकी बोली है ना वो भी आप समझ गए होंगे। ये क्या लगा है टों टों, इसका मैं इलाज कर लूँ। टों टों अब नहीं होगी टों टों। हाँ, ये चूचे बड़े हैं, चूचे चूचे। ये क्या हो गया कैमरे को? हेलो कैमरा साहब, सीधा हो जा यार, कैमरा सीधा हो जा। हेलो
हाँ हो गया सीधा। ओके, पता नहीं क्या हो गया था, समझ नहीं आ रही थी। ये देखें अब माशाल्लाह से पीआईबी फ्लाइंग हो रही है, इंजॉय हो रहा है। इंजॉय, मौसम ही ऐसा है, इंजॉय तो करना हक बनता है ना। लेकिन कैमरा थोड़ा सा वो मध्यम हुआ पड़ा है। इंजॉय हो रहा है, इंजॉय इंजॉय इंजॉइंग फास्ट। अच्छा वैसे एक बात बताऊं, परिंदों की, जानवरों की और छोटे छोटे नन्हे मुन्ने जो बच्चे होते हैं ना, 10 ईयर से कम वाले, उनकी मौजें होती हैं। 15 तक लगा ले मौजें होती हैं। लेकिन जैसे जैसे बंदा बड़ा होता है, टेंशनें शुरू, एंजॉय खुशियाँ ख़त्म। फिर सोचें होती हैं कि फलां भी करना है, ये काम करना है, वो काम करना है। बस परिंदों, जानवरों और छोटे से बच्चों को क्या है, उन्होंने अपनी मर्जी से करना है जो भी करना है। जो गलत हो सही हो, उन्होंने कहना ठीक है, बस हमें कोई ना रोके। उम्मीद है मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा। और ये भी बताना है कि आपके पास कौन सी लैंग्वेज आप प्यारे में बोलते हैं। आज का व्लॉग यहीं तक था। नेक्स्ट व्लॉग तक के लिए मुझे इजाज़त, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, फ़ी ईमानिल्लाह।